तो गाइस ये हम आ चुके हैं, गाइस। अब हमें वहाँ इसको पकड़ना है। ये बहुत तेज भागता है गाइस। और इसको ये भाग गया। पकड़ भी नहीं, छोड़ो इसको। अब यहाँ से देखिए व्यू, यहाँ से एक नंबर का बढ़िया बढ़िया व्यू है। यहाँ पर हम अभी जाएंगे पहले।